अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरु व नऊदु बिललाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्लहु व मन युदलिलहु फला हादियलह ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى ربي ما أوحى صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا خاتم النبيين بندہ پروردگارم امت احمد نبی دوست دار چار یارم تابع اولاد علی مذہب حنفی ادارم ملت حضرت خلیل خاک پائے غوث اعظم زیر سایہ ہر ولی صدیق اکس حسن کمال محمد است فاروق ذل جاہ و جلال محمد است عثمان ضیاء شمع جمال محمد است حیدر بہار باغ خصال محمد است صلی اللہ تعالی علیہ وسلم عرش کی عقل دنگ ہے چرخ میں آسمان ہے عرش کی عقل دنگ ہے چرخ میں آسمان ہے جانِ مراد اب کدھر ہائے تیرا مکان ہے عرش پہ تازہ چھیڑ چھاڑ فرش پہ طرفہ دھوم دھام کان جدھر لگائیے تیری ہی داستان ہے عرش پہ جا کے مرغ عقل تھک کے گرا غشا گیا ابھی منزلوں پر پہلا ہی آستان ہے وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا اور وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو جان ہے وہ جہان کی جان ہے تو جہان ہے معزز سامعین محترم ہم سب تاجدار کائنات تاجدار ختم نبوت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذکر کی محفل میں جمع ہے اور حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے سارے غلام حضور کی محبت میں آئے بیٹھے ہیں اور میرے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وسلم کی معراج شریف کا مہینہ بھی ابھی گزرا ہے اور اعلیٰ حضرت نے لکھا کہ عرش کی عقل دنگ ہے چرخ میں آسمان ہے جانِ مراد اب کدھر ہائے تیرا مکان ہے میرے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وسلم جس مکان پر مقام پر نہیں جس مکان پر تشریف لے کر گئے نا آج تک دنیا جب سے بنی ہے آخری امتی تک آخری انسان تک اولین و آخرین تک کسی کی سوچ بھی وہاں تک نہیں جا سکتی جہاں میرے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے کر گئے اور کشف الماجوب میں داتا علی اجویری نے لکھا ہے کہ ہمارے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وسلم جس مقام پر تشریف لے کر گئے تھے وہاں سے حضور نے واپس نہیں آنا تھا لیکن اپنی گناہگار امت کے لیے واپس تشریف لے کر آئے اور میرے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وسلم کا ہر عمل امت کے لیے اسوہ حسنہ بننا تھا اس لیے میرے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تشریف لے کر آئے دوبارہ اپنی امت کے درمیان تشریف لے کر آئے اور امت نے کیا کرنا تھا امت نے کرنا یہ تھا کہ امت نے حضور کا اسوہ حسنہ اپنا کر پوری دنیا میں یہ پیغام دینا تھا کہ ہم وہ لوگ ہیں جن کے ہاتھ میں لا ریب کتاب ہے اور ہم وہ لوگ ہیں جن کی طرف اللہ نے آخری نبی بنا کر بھیجا ہے اور ہم وہ لوگ ہیں جس کے بارے میں جن کے دین کے بارے میں اللہ نے قرآن میں کہا ہے کہ الْيَوْمَ أَكْمَلْتُ لَكُمْ دِينَكُمْ وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي وَرَضِيتُ لَكُمْ الْإِسْلَامَ دِينًا لیکن افسوس کہ وہ امت جس کو خیرکم
और जिस उम्मत को जनाब बेहतरीन उम्मत बनाया गया, मेरे आका और मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो मेराज शरीफ पर खुतबा दिया उसमें भी अपनी उम्मत का जिक्र किया, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अरसलनी रहमतल आलमीन वकाफतल लिन्नास बशीरन व नज़ीरा وانزل فيه تبيان كل شيء وانزل فيه تبيان كل شيء وجعل امتي خير امه اخرجت للناس وجعل امتي واوسطا وجعل امتي منهم الاولون والاخرون وشرح لي صدري ووضع عني وزري ورفع لي ذكري وجعلني فاتحا وخاتما میرے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا شکر ہے اس ذات کا جس نے مجھے رحمت للعالمین بنا کر بھیجا جس نے مجھے سارے जहानों के लिए डराने वाला और खुशखबरी बनाकर खुशखबरी देने वाला बनाकर भेजा और फरमाया मुझे वो किताब दी जिसके अंदर तमाम हिकमतें और तमाम बातें मौजूद हैं। लेकिन उम्मत का क्या काम था कि उम्मत ने पूरी दुनिया के पास जाना था और कहना था कि हम वो लोग हैं जिन्हें अल्लाह ने कुरान देकर भेजा, जिन्हें अल्लाह ने खातमुन नबीय्यीन दिया। लेकिन वो उम्मत रिवायात में खो गई, वो उम्मत जनाब वजा में हो तुम नसारा और तमद्दुन में हुनूद, ये वो मुसलमान हैं जिन्हें देख के शर्माए यहूद। और जिस उम्मत 25 करोड़ मुसलमानों का नुमाइंदा जब अक़वामे मुत्तहिदा के अंदर खड़े होकर देख कर कुरान पाक पढ़ने लगता है, जबानी नहीं देख कर, वजीर आजम वक्त का वजीर आजम जब देख कर कुरान पाक पढ़ने लगता है तो उसे नहीं आता देख कर पढ़ना, इसलिए नहीं आता कि वो मुअज्जज़ थे जमाने में मुसलमान होकर और हम खार हुए तारे के कुरान होकर। है वो कुरान जिसने कहा कि जनाब तुम इस तरह ईमान या अय्युहल्लज़ीना आमनू ईमान लाओ ऐ ईमान वालों। लेकिन हमने क्या किया उस कुरान के साथ, स्वीडन में कुरान जलाया गया। उनको पता है जिनकी सड़कों पर थूक फेंकना जुर्म, जिनकी सड़कों पर चुंगम फेंकना जुर्म, जिनकी सड़क पर इशारा काटना जुर्म, वो हमारे कुरान को रोड पर रखकर क्यों चला रहे हैं? उन्हें पता है कि इनको कुरान के साथ कोई दिलचस्पी नहीं है, इनको अपने कुरान के साथ मोहब्बत नहीं है। इन्हें मोहब्बत है तो डॉलरों से है, इन्हें मोहब्बत है तो जनाब जदीद आसाइशों से है। अगर उन्हें पता होता कि इन्हें अपने कुरान से मोहब्बत है तो वो कभी भी अपने रोड पर रखकर कुरान ना जलाते। उनको पता होता कि इनकी माओ ने गाजी अलमुद्दीन पैदा की है, इनकी माओ ने तारिक बिन ज़ियाद पैदा किए हैं, इनकी माओ ने मोहम्मद बिन कासिम पैदा किए हैं। लेकिन उनको पता है कि हम अगर कुरान जलाएंगे भी तो फिर क्या होगा, फिर हम थोड़े से डॉलर दे देंगे और ये फिर चुप कर बैठ जाएंगे, फिर हम इनके नबी की गुस्ताखी करेंगे फिर ये चुप कर बैठ जाएंगे, फिर हम इनसे इराक ले लेंगे फिर ये चुप कर बैठ जाएंगे, फिर हम इनसे बर्मा ले लेंगे फिर ये चुप करके बैठ जाएंगे, फिर हम इनसे फलस्तीन छीन लेंगे फिर इनको डॉलर देंगे ये चुप कर जाएंगे, फिर हम इनसे अफगानिस्तान के ऊपर बमबारी करवाएंगे अड्डे लेंगे फिर ये चुप करके बैठ जाएंगे। इनका जनाब मतमय नजर सिर्फ दुनियावी आसाइशें और डॉलर होगा। लेकिन इकबाल कहता है तेरी खाक में है अगर शरर तो ख्याल फकरो गिना न कर। कहता है अगर आज भी तूने अगर कुछ जिंदगी चाहता है, अगर कोई दोबारा अपना करो फर चाहता है तो फिर करना क्या है, तेरी खाक में है अगर शरर तो ख्याल फकरो गिना न कर। है मदारे कुव्वते हैदरी और कहता है अमारत क्या, ये तो सिर्फ रोते हैं ना कि मईशत दुरुस्त हो जाए। इकबाल इससे आगे बड़ी बात करता है, कहता है अमारत क्या शकोहे खुसरवी भी हो तो क्या हासिल। कहता है ये तुम मईशत की दुरुस्त करने की बात करते हो, ये पाकिस्तान को सीधी राह पे लाने की बात करते हो, इसके जनाब हालात ठीक करने की बात करते हो। कहता है नहीं अमारत क्या शकोहे खुसरवी भी हो तो क्या हासिल, न जोर हैदर तुझमें न इस्तगनाए सलमानी। कहता है तेरे अंदर वो मुसलमानों वाली बात है ही नहीं, तेरे अंदर वो इस्तगना हजरत सलमान फारसी वाला है ही नहीं, फिर तुझे इमारत मिल भी जाए तो क्या करेगा। इमारत तो इससे दीन मा खिदमत गरी अस्त, हमारे दीन इस्लाम का उसूल जो सरदारी और बादशाही का है जो इमारत का है वो क्या है। कहता है सरवरी दर दीन मा खिदमत गरी अस्त अदल फारूकी फकरे हैदरी अस्त। कहता है हमारे यहाँ इस्लाम के यहाँ तसव्वुर जो कुरान के यहाँ तसव्वुर है वो हजरत फारूक आजम वाला अदल हो और हजरत सैयदना अली अल मुर्तजा वाला फकर हो तब ही चल सकती है। वो इस तरह चल सकती है कि दर मदाइन अफजूदा। इकबाल कहता है कि देख इधर दीन तख्त पर आया है, मौलवी तख्त पर नहीं आया, अब पीर तख्त पर नहीं आया, दीन पर आया है। और हमसे आकर पूछा जाता है, कहते हैं जी आप आकर करेंगे क्या। मैंने कहा करने वाली बातें ही नहीं, हमें तो हमारे बड़े उसूल बताकर गए हैं करना क्या है। और ये लोग कहते हैं ना आज बड़े हालात बुरे हैं, इससे भी बुरे हालात हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज रजी अल्लाह तआला अन्हु के जमाने में थे।
इससे भी बुरे हालात, जब उनके शहजादे बड़े जनाब करोफर के साथ जिंदगियां बसर कर रहे थे, और जब जनाब उनके पास जायदादें और जनाब इमारतें और जनाब घोड़े और जनाब अस्तबल और जनाब सरकारी खजाने और सरकारी बागात और मुरब्बे थे, हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज को जब मस्जिद के अंदर खलीफा नामजद कर दिया गया, आपका सरकारी फरमान जारी कर दिया गया कि आज के बाद उमर बिन अब्दुल अजीज मुसलमानों के खलीफा होंगे, हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज जब मस्जिद की दहलीज पर बाहर चौखट पर बाहर आए तो देखा कि जनाब बगियां खड़ी हैं, जनाब कमांडोज खड़े हैं, तलवारें उठाकर, नेजे उठाकर, भाले उठाकर, बड़े बड़े फौजी दस्ते खड़े हैं। हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज ने कहा ये किस लिए? उन्होंने कहा जी आप अमीरुल मोमिनीन बन गए हैं, ये आपका प्रोटोकॉल है। आपने फरमाया उमर बिन अब्दुल अजीज इन दो कदमों पर, दो पांव पर चलकर मस्जिद में आया था, इन्हीं पर वापस जाओगा जाएगा, ये कौम का माल है, इसको बैतुल माल के अंदर ले जाओ। पहली बात, पहली बात। दूसरी, जब घर गए तो अपनी बीवी, आपके हां आपके घर में बादशाह की बीवी है, आपके घर में अब्दुल मलिक की बेटी है, हाँ आपके घर में बादशाह की बेटी है, आपने जाकर कहा, उनका नाम फातिमा है, आपने कहा फातिमा अगर अपने बाप का दिया हुआ जेब तुम्हें चाहिए, मालो जर घोड़े अस्तबल ये बागात कनीजे खादमाएं चाहिए तो उमर तुम्हें अभी तलाक देता है, अगर तुमने उमर को रखना है तो ये सारी चीजें कौम का माल है, तुम्हारे बाप का जाती माल नहीं था, ये कौम का माल है, बैतुल माल में वापस जमा करवाना पड़ेगा। यह है दूसरी बात। और तीसरी, आपने ऐलान करवाया सरकारी कोतवाल उस वक्त का डीसी, उस वक्त का गवर्नर, आओ शाम को ऐलान करो जिन जिन के पास सरकारी बागात हैं, सरकारी जमीनें हैं, सरकारी जितने भी वसाइल हैं, कुएं हैं, नहरें हैं, उनको कहो अपने दस्तावेज ले आओ, और उमर बिन अब्दुल अजीज दोबारा साइन और दस्तखत करने के लिए तैयार है, रियासत से खिलाफत से दोबारा मुआहदा कर लो। वो सारे लोग अपने अपने मुआहदे, कोई चमड़े पर लाया, कोई कागज पर लाया, कोई कपड़े पर लाया, जिसको जिस पर मुआहदा था, हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज इशा के वक्त मस्जिद में आए, आपने वो सारे मुआहदे इकट्ठे किए, वो फलां आता, मैं फलां बिन फलां, मेरे पास इतनी सरकारी जागीर, आप सारे मुआहदे इकट्ठे करते रहे, आपने अपने चुगे के अंदर, जुब्बे के अंदर डाले और इशा की नमाज पढ़ाई, इशा की नमाज पढ़ाकर आप दोबारा मस्जिद पर जलवागर हुए मिंबर के पास, आपने जनाब कहा, खुतबा दिया, और खुतबा देकर आपने दाएं तरफ से जनाब कैंची निकाली और बाएं तरफ से वो सरकारी दस्तावेज सारी बाहर निकाली और एक एक रखकर काट दी, आपने फरमाया भाग जाओ ये सारा कौम का माल है, आज के बाद वो कौम के गरीब इससे मुस्तफीज हो सकेंगे, अशराफिया नहीं होंगे। ये है इस्लाम लाने का तरीका। फिर इस्लाम आ जाए तो फरागोगी को जनाब प्लाट नहीं मिलते, फिर इस्लाम आ जाए तो बलोचिस्तान की जमीन काट कर सिंध में दाखिल कर फिर DHA और बैरिया नहीं बनते। इस्लाम, इस्लाम को इसलिए नहीं आने देते। जिससे बात करो, जिससे बात करो, उनको 10,000 11,000 वाट का करंट लगता है। जी इस्लाम, इस्लाम आकर क्या करेगा? मैंने कहा इस्लाम सबसे पहले अपनी जात के ऊपर नाफिज होता है। इस्लाम आते साथ उमर बिन अब्दुल अजीज को कहता है आज के बाद तुम्हारा कोई प्रोटोकॉल नहीं। फिर क्या करता है? अपने कराबतदारों और रिश्तेदारों के ऊपर नाफिज होता है। फिर जिनसे इंसान मजबूर होता है, अशराफिया और इस मुल्क के जनाब वो ब्यूरोक्रेट और जनाब एस्टेब्लिशमेंट, उनको काबू में करता है। फिर कहता है इस्लाम कि 8 सूबों से जकात वापस ले जाओ, इस मुआशरे में जकात लेने वाला कोई नहीं। लेकिन जहां सुबह और शाम इस कौम को लूटने वाले हों, सुबह और शाम इस कौम को जनाब कभी जमहूरियत के नाम पर कपड़े उतारने वाले हों, कभी रजीम चेंज के नाम पर, कभी तब्दीली के नाम पर, कभी कौम की मुश्किलात के नाम पर, कभी एस्टेब्लिशमेंट और जनाब जजेस और जर्नैल और अदलिया के नाम पर, जब ये हालात मुल्क के रहेंगे तो फिर कौम की बेटियां तो नहरों पर खड़े होकर अपनी बेटियों समेत खुदकुशी, कौम की बेटियां अपने प्ले कार्ड गले में डालकर बराए फरोख्त के सड़कों और शाहराओं पर ही खड़ी होंगी। बड़ी तकलीफ है इनको जी, मौलवी रस्ते बंद कर देते हैं। मैंने कहा जलीलों उसी रस्ते पर कौम की बेटियां फरोख्त होती हैं, कभी वो गैरत नहीं जागी। और आज, आज जनाब जो जनाब गले कटे हैं, आज कल के दिन जनाब पूरे पिंडी में और जनाब गुड्डी के नाम पर और तमाशे के नाम पर और जनाब गोलियां बरसी हैं और लोग जनाब लुकमा अजल बन गए हैं। वो पुलिस जो भंग पीकर सोई रही है, आज उसे याद आ गया है कि कल तहरीक लब्बैक ने हड़ताल का ऐलान किया है, तो आज कमरों में, आज बंद कमरों में, बेटियां लुटती रहें, कौम के गरीब इंसाफ के लिए थानों और कचहरियों के चक्कर लगाते हुए मर जाएं। हैं जी, नकीबुल्ला मासूद का बाप
जनाब अपने बेटे के इंसाफ के लिए ऊपर से लेकर नीचे तक गलियों में रुलता हुआ मर जाए हैं जी, और सारा कुछ होता जाए, इस पुलिस के कान पर कभी जनाब जूं तक नहीं रिंजी। आज अगर कौम के हक के लिए तहरीक लब्बैक निकाल दी है तो बंद कमरों में बुलाकर ताजरों को कहा जा रहा है आप दुकानें खोलें, आप इनकी हिमायत का ऐलान न करें। मैं ये अपने ताजर भाइयों से पैगाम दे रहा हूँ पूरे पाकिस्तान के, कि ये वो पुराने शिकारी हैं, जाल नया है, और हमेशा याद रखना ये वो जालिम है जिन्होंने हमेशा इन हमारे ऊपर मुसल्लत जालिमों को फैसिलिटेट किया है, हमेशा ये उनके अलाकार बने हैं। आज तक किसी जनाब ऊपर से लेकर नीचे वाले अफसर तक किसी ने जनाब अपने अफसर की हिमायत भी नहीं की। इनके यहाँ एक एएसआई और एक जनाब कांस्टेबल का अगर कोई मसला बन जाए तो इनका ऊपर वाला अफसर भी उनके साथ खड़ा नहीं होता। अगर आज हम कौम के साथ खड़े हो गए हैं तो ऊपर से लेकर नीचे तक तकलीफ शुरू हो गई है। मैंने कहा हमें इस बात की परवाह नहीं है, तुम मार्केटें खुलवा लेना, हमारे पास बाकी रस्ते भी खुले मौजूद हैं। और आपको कोई गलत मशवरा देता है, आपको अपनी कौम के सामने लाकर आपकी इज्जत को उछालने वाले कोई गलत है। जब हमने जो आपसे बात नहीं की, आपसे कोई काम नहीं किया, आपको क्या जरूरत है कि जनाब मार्केट के सुदूर को बुलाकर धमकाने की। अगर धमकियों तक बात आ गई है तो हम धमकियां नहीं देते, हम सिर्फ ऐलान करते हैं, सिर्फ ऐलान करते हैं। और इस मुल्क की अशराफिया को तकलीफ क्या है और इनको तकलीफ क्या है कि अगर हम कौम को सस्ता पेट्रोल लेके देने के लिए तैयार हैं, अगर हम कौम पेट्रोलियम की कीमतों में कमी करने के लिए मैदान में हैं, तो इनको तकलीफ क्या है। तकलीफ मैंने आपको पहले बताया है कि कुत्ती चोराना रली हुई है, बिल्कुल रली हुई है। तो मैं क्या सी, जिस दिन मालका डांग चुक ली उस दिन कुत्ती भी कुटी चेगी, चौकीदार भी कुटी चढ़ गए। असल एक कौम दे जागण का वेला, और आपको नए नए आकर पढ़ाएंगे जनाब इससे क्या होता है। मैंने कहा इससे कुछ होता है नहीं होता, तहरीक लब्बैक की तारीख उठाकर देख लो, जब ये कुछ करती है तो होता कुछ ना कुछ जरूर है। और हमेशा इन्होंने, मैं अपने ताजर भाइयों से कहता हूं, हमेशा इन्होंने आपके हुकूक पर डाका डाला है, वो कोरोना हो, वो जनाब कोई भी आफत आ जाए, भला आ जाए, सब कुछ आ जाए, ये आपके खिलाफ खड़े रहते हैं। हम हैं जो आपकी बात करते हैं, आपके हुकूक की बात करते हैं। अगर आपको अपना हक नहीं चाहिए, आपकी मर्जी है, आप दुकानें खोल लेना, हम आपसे हम आपसे ये नहीं डंडे लेकर आ जाएंगे बंद करो। लेकिन ये याद रखना तारीख जरूर लिखी जाएगी कि जब जनाब तहरीक लब्बैक वालों ने काल दी थी तो कौम ने ऐलान कर दिया था हम साथ खड़े हैं, लेकिन एक तबका वो था जो कल भी अशराफिया के साथ खड़ा था और आज भी अशराफिया के साथ खड़ा है। हक तो ये बनता था कि इस मुल्क के ताजर ऐलान करते और हम उनकी हिमायत करते, लेकिन कहता है काफिर की मौत से भी लरजता हो जिसका दिल, जिनकी घर बैठे एक फोन से टांगे कांप रही हो वो बातें करते हैं जी मौलवी विज्ञान कमाल वाली गल है, जिनके एक फोन से टांगे कांप रही हो, जिनके एक फोन से बयान बदल जाएं, वो घर बैठकर बात कर रहे जी मौलवी ने करोड़ों रुपए लाए हैं। ओए मौलवी की कुजा तहरीक लब्बैक का एक आखिरी कारकुन खरीदने में कोई आएगा ना, जब मोल ला गया था साढ़े नाल आके गल करना। और पिछली हुकूमत के नुमाइंदे भी, वो भी जनाब गाड़ियां भर के पैसे लाए थे और उनमें बड़े बड़े लोग शामिल थे, सारे आए थे, अब तो वो गया गुजरा है, चला गया, हमने तो उसके खिलाफ कभी बात भी नहीं की। वो भी जब जनाब बख्त के तख्त से यकलख्त उतारा हुआ शख्स, तुमने कभी देखा है जीत के हारा हुआ शख्स हैं जी, वो जनाब जो अंदर कमरों में बढ़कर बैठ गए हैं, वो भी आए थे जनाब गाड़ियां भरकर लेकर कि आप अपने मुतालबात से पीछे हो जाएं। मैंने कहा यार आप लेट पहुंचे हो, हमारा सौदा पहले हो चुका है। उसने कहा हमसे ज्यादा किसी ने आपको पैसे दिए हैं? मैंने कहा हाँ, हमारे कायद हमारा सौदा बाजार मुस्तफा में कर कर गए। और तकलीफ रोड पर आकर एहतजाज
احتجاج کرے تب بھی یہ مخالف, یہ جناب یہود و نصارہ کے ایجنٹ, اور انہوں نے پیسے لیے ہوئے جناب, یہ سارے میڈیا کے جو بکاؤ مال ہیں وہ بھی صبح سے شام, یہ دیکھیں جی سڑکیں بند ہو گئی ہیں, یہ دیکھیں جناب, میں نے کہا اے سڑکیں بند نظر آنے والوں, غریب کا چولہا بند ہو گیا ہے, غریب کی موٹر بائک بند ہو گئی ہے, غریب کا گھر بند ہو گیا ہے, غریب کا کرائے کا گھر ختم ہو گیا ہے, غریب کی جھکی کا جناب وہ سامان ختم ہو گیا ہے, اب تم کیوں نہیں بولتے؟ اس لیے نہیں بولتے کہ سب کو لفافے ان کے گھر پہنچ رہے ہیں اور ان کو دبا دیا جاتا ہے. لیکن ہم نے جن کا سبق پڑھا ہے, جنہوں نے ہمیں پڑھایا, انہوں نے بتایا کہ ظالم دیکھ کر سر جھکانا نہیں ہے بلکہ کیا کرنا ہے, ضعیف اگر نظر پڑے رسول کا جمال بن, اگر کوئی کمزور نظر آ جائے, اگر کوئی جناب لاغر نظر آ جائے, اگر کوئی ضرورت مند اور حاجت مند نظر آ جائے, پھر کرنا کیا ہے, ضعیف اگر نظر پڑے رسول کا جمال بن, اور ظالم اگر آئے نظر قہر ذوالجلال بن, اور خدا کے آگے سر جھکا کہ سرکشوں کا سر جھکے, قضا ستم گروں کی ہو ستم زدوں کی ڈھال بن. ہاں آج یہ اعلان کر رہے ہیں کہ ہم اپنی کابینہ کے جناب ساری مراد ختم کرتے ہیں. میں نے کہا اس کے ساتھ یہ بھی اعلان کریں کہ ہم اپنے بھائی اور اپنے آسے پاکستان کے اندر لے کر آتے ہیں اور آدھے اثاثے قومی خزانے میں جمع کرواتے ہیں. یہ ڈرامے بازیاں بند کرو کہ جب جناب ہم کو یہ اعلان کریں تو ساتھ میں کہتا ہے ایک طبقہ روڈوں پر آ کر آئی ایم ایف کے ساتھ ہمارے معاملات خراب کرنا چاہتا ہے. میں نے کہا ایک طبقہ نہیں, ایک قوم جس کو پاکستانی قوم کہتے ہیں, وہ اب ان آئی ایم ایف کے غلاموں سے جان چھڑوانا چاہتی ہے. اور یہ پریشان نہ ہو کریں کہ وہ آ گیا وہ آ گیا, یہ یاد رکھنا, ہمیشہ یاد رکھنا, اصل میں قوموں میں اگر کوئی نئی بات اور جذبے والی بات کی ہے تو ہمیشہ غریبوں نے کی ہے. یہ جو اشرافیہ ہوتا ہے یہ تو پہلی سیٹوں پر بیٹھ کر فرنٹ سیٹوں پر بیٹھ کر مزے لینے والے لوگ ہوتے ہیں, انہوں نے زندگیوں میں کبھی کیا کچھ نہیں ہے. یہ تو جناب اول سے آخر تک جب تاریخ پڑھو گے یہ صرف نئے سوٹ پہن کر آ کر اور جناب وقت کے حکمرانوں کے ساتھ تصویریں کھچوا کر یا ان کے ساتھ تعلقات بنا کر یا ان کے ساتھ رشتہ داریاں بنا کر گھروں کو چلے جاتے ہیں. اگر قوموں کے لیے کوئی کھڑا ہوتا ہے, جان دیتا ہے, خون دیتا ہے, مال دیتا ہے, تو وہ غریب ہی ہوتا ہے. اور ہمیں یہ فخر ہے کہ ہم غریبوں کی سب سے بڑی آواز ہے. اور ہمیں یہ فخر ہے کہ ہمارے اے ٹی ایم جہانگیر ترین نہیں ہیں, ہمارے اے ٹی ایم فرح گوگی نہیں ہیں, ہمارے اے ٹی ایم میاں منشا نہیں ہیں, ہمارے اے ٹی ایم ملک ریاض نہیں ہیں. ہم جناب خاک نشین ہیں, خاک ہی ہیں, لیکن ہمارا اس بات کے اوپر بڑا جناب پختہ ایمان ہے کہ زاں کے ملت را حیات از عشق اوست اور برگو ساز کائنات از عشق اوست. اور اقبال کہندا کہ جناب جس کے دل میں محبت رسول ہوتی ہے نا, ہر کے عشق مصطفیٰ سامان اوست. اقبال کہتا ہے ہر کے عشق مصطفیٰ سامان بہرو بر درگوشائے دامان اوست. اقبال کہتا ہے جس کے دل میں محبت رسول ہوتی ہے نا, کائنات کی ساری نعمتیں اس کی جیب میں موجود ہوتی ہیں. اور وہ ہمیں بتائیں گے جناب ایک طبقہ جو جناب ایٹمی خزانے اور ایٹمی وسائل کو بھی اور جناب پاکستان کی ایٹمی توانائی کو بھی غیروں کے پاس گروی رکھنے کے لیے تیار ہیں. وہ ہمیں بتائیں گے کہ قوم کیا ہوتے ہیں. اور لوگ ہمیں کہتے ہیں جی قوم کیا چیز ہے, قوموں کی امامت کیا ہے. میں نے کہا بالکل ٹھیک ہے, قوم کیا چیز ہے, قوموں کی امامت کیا ہے, اس کو کیا سمجھیں یہ بیچارے دو رکعت کے امام, ان کو کیا پتا ہو. یہ دو رکعت کے امام ہیں جو اپنے فرض پڑھ کر جناب منصبوں پہ بیٹھ کر کہتے ہیں کہ جی ہم بھی بڑے عاشق رسول ہیں, ہم بھی اسلام کے بڑے ماننے والے ہیں. اور میں نے کہا عشق پوچھ پوچھ کر نہیں ہوتا, عشق جناب بتا بتا کر نہیں ہوتا, عشق تو ہوتا ہے ممتاز قادری کی طرح, عشق ہوتا ہے علم الدین کی طرح, اور عشق ہوتا ہے خادم حسین رضوی کی طرح. اور ہم بات کریں تو کہنے گا یہ دیکھیں مولوی کیسے جائلوں والی بات کرتے ہیں. میں نے کہا تمہارے وزیر جو باہر اور اندر سے پڑھ کر آئے ہیں, جن کے پاس آکسفرڈ کی ڈگڑیاں ہیں, انہوں نے بھی تو ہمارے بیان کے بعد ہی وہ بیان دیا ہے, اس میں سورے انگلش کے لفظ ہیں, ہم اس کو اردو میں ترجمہ. میں نے بیان دیا تھا, میرے پاس میں نے کہا میرے پاس پیٹرول کا حل یہ ہے کہ ہر موٹر سائیکل والے کے لیے پیٹرول 200 روپے لیٹر کر دیا جائے, پہلا حل یہ ہے. کہہ رہے جی پھر آگے. میں نے کہا جس کے پاس 1800 cc تک گاڑی ہے, 1800 cc تک, اس کے لیے پیٹرول 350 روپے لیٹر کر دیا جائے, اور جس کے پاس 1800 cc سے اوپر گاڑی ہے اس کے لیے 500 روپے لیٹر پیٹرول کر دیا جائے. مجھے کہنے لگے پھر تو پوری قوم موٹر سائیکل پر سواری کرے گی. میں نے کہا تم چاہتے ہو قوم کفایت شاری میں آئے, نسخہ ہمارے پاس موجود ہے. میں نے کہا پھر اس میں صرف اتنا نہیں ہوگا, اس میں جو بچت آئے گی اس سے پوری قوم کی ماؤں بہنوں اور بیٹیوں کے لیے, پوری قوم میں وہ ریلوے ہو, وہ جناب بسز ہو, وہ لوکل سب
सवारी हो, हर जनाब सरकारी ट्रांसपोर्ट फ्री कर सकते हो, इतना पैसा इकट्ठा हो जाएगा। लेकिन क्या है कि जनाब वो जनाब मर्सिडीज जिनमें इनके कमरे दर्द निकल आती है, हैं जी, जब इनको जनाब लेके जाया जाए ना जेल, तो इनकी जनाब कमर में किसी के दर्द निकल आता है, कोई कैंसर का मरीज बन जाता है, कोई जनाब अस्पताल भाग जाता है। मैंने कहा एक हुजूर के गुलाम भी गए थे, मश्के सुखन जारी और चकी की मशक्कत भी, एक तुरफा तमाशा है हसरत की तबीयत भी, जो चाहो सितम कर लो और भी खुल खेलो, पर हमसे कसम ले लो कि हो जो शिकायत भी, इसलिए कि शाहों के तकब्बुर से भी दब कर ना रहा मैं, आखिर किस बागाह खास का गदा हूं मैं। और वो जनाब जो कहते थे हमने तहरीक लबैक को कलदम कर दिया, हम तहरीक लबैक, और वो जनाब दाएं बाएं फिरने वाले, एक धक्का लगाए वो भी अपनों का, हमारा नहीं, असी नहीं धक्का लाया जे, एक छीदा टली साहब नूना दे अपने था धक्का लगया ते जनाब रोन लग पे, दूसरा आगे कहने लगा मेरी छोटी छोटी बच्चियां थी, और मैं कहा साडा बाबा सानू दस के गया कि बच्चे होन माल होवे औलाद होवे पैना भी बवालिदाती बोलिया भाई आजादी वो लै सकते सन साढ़े उलमा 1857 तो लैके 1947 तक अंग्रेज दियां जेलां आबाद कीतियां बांसी घाट जनाब लटकते रहे, एक एक दिन 300 उलमा और मशायख नूं फांसियां देंदे रहे, फिर भी क्या के जनाब भूले न मरते मरते आदाबे कुए जाना है जी। उन्होंने जनाब किसे सामने नहीं, मौलाना फजल हक खैराबादी सुरखैल जनाब जंगे आजादी दी, आखिरी वक्त जब अंग्रेज आया आप दी हड्डियां गल चुकियां, आपका जिस्म भी लागर हो चुका, बिस्तर होते पिया, अंग्रेज आया उन्हें वो दिखाया जड़ा फतवा जिहाद अल्लामा फजल हक खैराबादी ने दिता, उन्हें कहा फजल हक खैराबादी सिर्फ तू ऐ कह दे जड़े थले दस्तखत हैं ये किसी होर फजल हक खैराबादी देन तो तैनू हुणे रिहाई मिल सकती। खूनी खूने फारूकी ने जोश मारिया, हजरत अल्लामा फारूक फजल हक खैराबादी फारूक आजम की औलाद दिशवन, आपने खूने फारूकी ने जोश मारिया, उठ के बह गया, आपने फरमाया अंग्रेज तू कहना एक फजल हक जे लखा भी होवन तां फजल हक दा फतवा यही है कि अंग्रेज के खिलाफ जिहाद फर्ज है। हाँ, और जिन्हों के प्यो दादिया ने जनाब मुसलमान मुजाहिद दी मुखबरियां की हो, जिन्हों के प्यो दादा ने उन्होंने कुत्ते नवाए हो, घोड़ी पाल मुरब्बे लाए होन, और आजादी की जंग लड़ सकते हैं, फिर आजादी जंग लड़न वास्ते कहने हम जेल भरो तहरीक करांगे। मैं कहा जेल भरो सिर्फ जनाब गिनती दे 250, वो भी जनाब रोंदे हो, कोई कहता जनाब मेरा दिल का मरीज हाँ मेरे ना लैके जाओ, मैं कहा इतने तक 86 साल बुजुर्ग भी सन और ये भी सारे कह रहे सन कि जनाब मुस्तनद रस्ते वही माने गए जिनसे होकर तेरे दीवाने गए। हाँ, कहने सन जनाब जेल जावे, और मैं कहा लीडर वो होंगे जो आप मैदान चावे, असा तो लीडर वही देखा कि फैजाबाद गोलियां भी चल रही सन, शैल भी चल रहा सन, हाँ जी शैल भी चल रहा सन, आंसू गैस भी हर चीज चल रही थी, साडा लीडर जनाब उत्थे व्हील चेयर उत्थे सब ने उच्चा होके बैठे सी, और ये कह रहा सी कि जनाब सितम करे दरा हुनर आजमाए, तू तीर आजमा हम जिगर आजमाए। हाँ, अंदर वड़ के नहीं होंदा, फिर जनाब कायदे मिल्लत जनानियां इस्लामिया तो नहीं ना जनानियां, और जनाब औरतों का सार ले लिया जाए। मैं कहा नहीं, साढ़े जनाब फैजाबाद भी साड़ियां मावं बहन आ गई सन, तो बाबा जी ने कैसे इन्होंने पैगाम दो जदों तक साडा एक मर्द भी जींदा तुसा घरों बाहर नहीं निकलना, तुहानू इस्लाम ने घर के बिच रखा, तुहानू इस्लाम ने पर्दे के बिच रखा, तुसा बाहर नहीं आना, जिस दिन असी मर गए उस दिन तुहानू इजाजत होएगी तुसी साडे कफन दफन वास्ते बाहर आना, और जड़ा जनाब इन्हां दे पिछे पा लैके बैठे होवे उन्हां दी आजादी और जेल भरो तहरीक। मैं कहा जेल जाण वास्ते भी जनाब जज्बा इश्क रसूल चाहिदा, हाँ अल्लाह और उसके रसूल दे इतमाद चाहिदा, ईमान चाहिदा, इकान चाहिदा, तां बंदा जेल जा सकदा, तां जेल जाके कहंदा कि जनाब पसे दीवारे जिंदा भी रहा जवां जुनू हमारा, जिस कफस में भी रहा सफरे शौक रवा हमारा, सब कफस में भी रहा सफरे शौक रवा हमारा, और पसे दीवारे जिंदा भी रहा जुनू जमा हमारा। और मैंने तो बाबा जी के साथ जब जेल में मिलने गया, मैं कहा सुनाए अब क्या हाल है, तो कहने लगे जिंदा में भी न गई शौरश अपने जुनू की। मैंने कहा बाबा जी अब सुनाएं, अब तो जेल में आ गए बदकर कड़ियां लगी हुई हैं और जनाब व्हील चेयर पर भी हाथ पीछे बांधे हुए, आप सुनाएं। कहा जिंदा में भी न गई शौरश अपने जुनू की, अब संग मदावा है इस आशुफ्ता सरी का। बस हाँ, और ये याद रखना हुजूर दी उम्मत क्यामत तक एक ही तरीका वो जाते मुस्तफा वे, जिथे सारे जमा हो सकते हैं, जिथे किसी को कोई झगड़ा नहीं है जी। बाज़त खुदा बुजुर्ग तू ही किस्सा मुख्तसर, बस ऐ जनाब जाते मुस्तफा है जिथे उम्मत मुस्लिमा दोबारा इकट्ठी होकर अपनी जनाब निशात सानियां कर सकती, वरना फिर के गली गली तबाह ठोकरें सब की खाए क्यों है जी। कदी जनाब नून के दरवाजे थे, कदी पीटीआई, कदी पीपी जनाब, कदी एस्टैब्लिशमेंट।
पीडीएम, मैं क्या कौम नू नालियां मिल गई, कौम नू रोटी मिल गई, कौम नू तारा मिल गई, न कौम नू पेट्रोल सस्ता मिल गया, नहीं मिल सकता। हाँ जनाब, वमल्लम यहकुम बिमा अंज़लल्लाहु फौलाइका हुमुल काफिरून, और वमल्लम यहकुम बिमा अंज़लल्लाहु फौलाइका हुमुल फासिकून। और ये याद रखना, आजमाइशा जरूर आनिया, आजमाइशा हजरत बिलाल तक भी आईया। हजरत बिलाल नू काबे दी गलियां विच कुटिया गया, असी मंदिया इस्लाम खड़का के बंदे लैंदा, जनाब कच्चे बंदे नहीं लैंदा। हजरत बिलाल नू कुटिया गया, लेकिन उससे बिलाल नू काबे दी छत उते भी चढ़ाया गया। इस्लाम सदा इम्तिहान नहीं लेंदा, इस्लाम जनाब इनाम भी देंदा। और फिर इनाम तो कलंदर लाहौरी इकबाल की सूरत दे देंदा, कहंदा अफलाक से आता है नालों का जवाब आखिर, करते हैं खिताब आखिर, उठते हैं हिजाब आखिर। इकबाल कहंदा खाली ये नहीं, फिजाए बदर पैदा कर तेरी नुसरत को, फरिश्ते आज भी उतर सकते हैं गर्दों से कतार अंदर कतार। एक नहीं, फिर रब फरमांदा 1,000 फरिश्ते नाल, फिर 2,000, फिर 4,000, फिर फरमांदा अन्नी माकुम, मैं भी तुहाडे नाल। हाँ, ये सूरत पैदा करने वास्ते पहले मैदान चढ़ना पैदा, घर बढ़ के जनाब, कभी IMF के दरवाजे, कभी जनाब आओ जनाब अकवामे मुत्तहिदा के दरवाजे, कभी आलमी बैंक के दरवाजे, कभी जनाब फलां के दरवाजे। हाँ अज भी छड़ के सारे के दरवाजे, हुजूर के दीन के दरवाजे एक बार आ जाओ। और जनाब जड़े तो आड़े तो बार कहने सन, हम पत्थर के दौर में भेज देंगे, 27 मुल्क दी फौजां अफगानिस्तान उतरियां, लेकिन इस्लाम उठे आया, दोबारा खुशहाली आई कि नहीं आई? आई है ना खुशहाली, आ सकती, लेकिन जनाब खुद ये गनीमत है कि खुद महरूम है, यकीन है मोमिन। इकबाल कहता है इन्होंने भी नहीं इतबार कि इस्लाम कुछ दे सकता, इस्लाम दे सकता, इस्लाम तक की करता। बिलाल अज हब्श, सुहैब अज रूम, सलमान अज फारिश, अबू लहब अज मक्का, चिबुल अज अजबीस। इकबाल कहता जनाब बिलाल नू हबशे तो बुला के काबे दी छत चढ़ांदा, सलमान नू फारिश तो बुला के अहले बैत शामिल करता, और अबू लहब नू अपना होंदिया बेगाना कर देंदा। हाँ इस्लाम वल आना, लेकिन नहीं आन गए, इन्हों लियाना पेगा इस्लाम वल, और एक कौम ही लिया सकती, एक कौम नू तैयार होना पेगा, इन्हों जनाब रंग बिरंगे थलो निकलना पेगा। जिसन 10 अब जनाब आज 5-6 साल तो हो गए, 4-5 साल हो गए, नवाज शरीफ पाकिस्तान तो नस के गया होया, फिर इस जनाब जो इंतखाबात आने और जनाब जो इलेक्शन आने, कौम का दर्द उठेगा। जी मैं भी कौम का हमदर्द हूँ, मैं कैसे कौम के उत्ते कोरोना गुजरिया, इससे कौम के उत्ते जनाब सैलाब गुजरिया, जनाब बार पीजे थे जनाब दिल के मरीज, KFC के बर्गर थे, पता नहीं के कुछ दिकारी जा रहे हैं कौम के माल चो, उदो जनाब दर्द नहीं उठा। जो इलेक्शन आएगा, जो जनाब वो आएगी हुक्मरान दीवारी, तेरे दर्द उठाएंगे। आज भी मौका, हुजूर दे दीन नाल खड़े हो जाओ, वरना कोई नहीं बात। हाँ जी कोई बात नहीं, ये याद रखना, जे दीन ना नहीं खड़े हो गए ना, तो जनाब अल्लाह ताला किसी होर कौम नू ले आएगा, ये उसका अपना फैसला। हाँ वो नहीं, इस्लाम पैरों च नहीं पैंदा, इस्लाम अबू जाल दे पैरों च नहीं पिया, इस्लाम अबू लहब दे पैरों च नहीं पिया, उतबा दे शैबा दे पैरों च नहीं पिया, इस्लाम ने जनाब बटेरे नू फड़ के जनाब जनाब शाहीन बना दिता। लेकिन इकबाल कहंदा तू बदल गया तो बेहतर के बदल गई शरीयत के मुआफे के तदरबा नहीं दीन शाहबाजी। इकबाल कहंदा याद रखी, गंदी खसरत आले कदी पाक ताले काम नहीं कर सकते। हाँ ये याद रखना कि हुजूर दे दीन नाल आ जाओ वापस, आ जाओ हुजूर दे दीन वाल, ओ किताब वाल आ जाओ, जिन्हें बारे में आका मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन काला भी सदका वमन अमल भी उठा वमन दा इलैया हुदिया इला सिरात मुस्तकीम। उस किताब जड़ी ला रहे बफी है, उस दी तरफ आ जाओ, उस दे निजाम की तरफ आ जाओ, फिर अल्लाह और उसके रसूल दी रहमत दा उतरना भी देखना। वक्त भी आखिर है और साड़ी भी दुआ ही आखिरी है कि या रब दिले मुस्लिम को वो जिंदा तमन्ना दे, जो कल्ब को गर्मा दे, जो रूह को तड़पा दे, और हम सब फटके हुए आहू को फिर सुए हरम ले चल, इस शहर के खूगर को फिर वसत सहारा दे, इस दौर की जुल्मत में हर कल्ब परेशान को वो दाग मोहब्बत दे, जो चांद को शर्मा दे। या अल्लाह हमारी सियासी अस्करी और मजहबी क्यादत को अमरीका, नेटो, चाइना और रशिया की गुलामी से निकाल कर अपने हबीब की गुलामी अता फरमा। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।